नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि आरआरबी एलटीपीसी अंडर ग्रेजुएट जो 2024 वाली वैकेंसी थी, उसमें जो टाइपिंग पोस्ट का रिजल्ट है वो कब तक आ सकता है, उसका क्या स्टेटस है अभी। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को कोई एग्जैक्ट डेट तो बताने वाला हूँ नहीं, बट मैं इसमें केवल अनुमान लगाने वाला हूँ। और लास्ट में आपको एक आरटीआई मैंने डाला था, उसको भी दिखाऊंगा कि आरटीआई की तरफ से इसके लिए क्या रिप्लाई आया है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर हम बात करते हैं एनटीपीसी 2024 अंडर ग्रेजुएट की, तो देखिए ये जो एनटीपीसी 2024 का जो ग्रेजुएट लेवल का एग्ज़ाम आया था, उससे लगभग 1 महीना पीछे इसका प्रोसेस चल रहा है। यानी कि जब उसका रिजल्ट आता है, उसके लगभग 1 महीने के बाद इसका भी रिजल्ट आ जाता है। अगर हम बात करें सीबीटी 1, सीबीटी 2 और टाइपिंग टेस्ट की, तो लगभग ऐसे ही हुआ है, 1 डेढ़ महीने के भीतर इन दोनों का मतलब आगे पीछे रहता है मामला। तो अभी आप लोगों को पता होगा कि एनटीपीसी 2024 का जो टाइपिंग का रिजल्ट है ग्रेजुएट वाले का, उसका भी रिजल्ट आ गया है। तो उसका रिजल्ट तो आ गया है, तो उसके लगभग 1 महीने के बाद शायद अंडर ग्रेजुएट ग्रेजुएट का भी रिजल्ट आ सकता है, ऐसा अनुमान है। कोई एग्जैक्ट बताया नहीं जा सकता कि आ ही जाएगा, बट ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है, क्योंकि सिनेरियो जो है वो लगभग ऐसा ही चल रहा है। तो इस हिसाब से हम मान सकते हैं कि जो इसका टाइपिंग का रिजल्ट है, ये अगले मंथ यानी कि अगस्त के लगभग 15 तारीख के अंदर अंदर आपको इसका रिजल्ट फाइनल दिख जाएगा। अभी तो खैर कुछ जोन के डीवी भी हो रहे हैं, कैटेगरी नंबर 1 एंड 4 के, जिसका रिजल्ट आ चुका है, मतलब जिसमें टाइपिंग नहीं है। तो उसके भी डीवी चल रहे हैं, बट तब तक उसका डीवी भी कंप्लीट हो जाएगा सभी जोन का। तो आई थिंक कि 15 अगस्त तक आपका इसका जो टाइपिंग का रिजल्ट है वो पूरा फाइनल आ जाएगा। और आपको ये भी पता होगा कि टाइपिंग स्टेटस और टाइपिंग का फाइनल रिजल्ट ये दोनों साथ में ही आएगा, क्योंकि ग्रेजुएट में भी ऐसा ही हुआ है, टाइपिंग स्टेटस और रिजल्ट दोनों साथ में आए हैं। तो ऐसा भी मतलब पता चल रहा है इससे भी कि ये दोनों साथ में आएंगे, यानी जिस दिन आपका टाइपिंग रिजल्ट आएगा उसी दिन टाइपिंग स्टेटस भी आ जाएगा, जिसमें आपको पता चल जाएगा कि आपने टाइपिंग क्वालिफाई किया है या नहीं। और फिर आपको रिजल्ट में पता चल जाएगा कि आपने टाइपिंग की कट ऑफ क्वालिफाई की है या नहीं, यानी कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं। ओके। अब देखिए, मैंने इसके लिए एक आरटीआई डाला था आरआरबी चंडीगढ़ जोन पर। तो उसमें मैंने कुछ चीज़ें पूछी थी, जैसे सबसे पहले इसमें मैंने पूछा था कि जो आरआरबी एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट 2024 का जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट है वो कब आएगा। तो देखिए, इसकी तरफ से कुछ ऐसा रिप्लाई आया हुआ है। इसके अलावा मैंने 2-3 क्वेश्चंस पूछे थे, बट उसने तीनों क्वेश्चन का एक ही रिप्लाई दिया है कि जो टाइपिंग टेस्ट और रिजल्ट है ये अभी अंडर प्रोसेस चल रहा है। तो अभी इसका मतलब टाइपिंग भी फाइनल नहीं हुआ है, टाइपिंग का जो चेक करते हैं टाइपिंग स्टेटस वो भी अभी फाइनल नहीं हुआ है। तो हो सकता है कुछ जोन का रह गया हो, या फिर चंडीगढ़ जोन से मैंने भरा था, आरटीआई डाला था, तो शायद चंडीगढ़ जोन का भी टाइपिंग जो स्टेटस है या रिजल्ट है वो ना बन पाया हो। तो इसलिए शायद ऐसा आरटीआई आया हुआ है। बट जहाँ तक उम्मीद है कि 15 अगस्त तक या फिर 20 अगस्त तक इसका जो फाइनल रिजल्ट है वो बनकर तैयार हो जाएगा और पब्लिश भी हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से कि इसका जो रिजल्ट है वो अगले मंथ अगस्त के 15 तारीख के अंदर अंदर आ सकता है। बाकी आप में से कितने लोग इसका टाइपिंग का रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और आपके कितने मार्क्स हैं और किस जोन से हैं, इसको भी कमेंट में ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो में। धन्यवाद।